अमेज़न जंगल में हर चीज जहर से भरी है। यहाँ के मेंढक सिर्फ दिखने में रंगीन हैं, लेकिन उनकी चमड़ी पर इतना जहर है कि हाथ लगते ही मौत पक्की। कुछ सांप तो इंसान को बिना काटे ही सांस लेना मुश्किल कर देते हैं, और हवा, उसमें ऐसे बैक्टीरिया हैं जो बुखार नहीं, मौत देते हैं। यहाँ पानी पीने से पहले सोचना पड़ता है, क्योंकि एक बूंद से भी तेरा काम तमाम हो सकता है। अमेज़न जंगल एक ऐसा तिलिस्म है जहां जीने के लिए तुझे हर पल मरना पड़ता है। अगर तुझे अमेज़न जंगल में छोड़ दिया जाए, तेरा पहला कदम क्या होगा?